رانی رانی کیونکہ مجھے اس کا پتہ چل چکا ہے. میں صرف آپ لوگوں کو ایک موقع دینا چاہ رہی ہوں. یا تو آپ اسے گھر بلوا لیجئے یا پھر ایک بار مجھے اس سے ملوا دیجیے. اس کی بیوی نے تو اس کی فیملی پر الزام لگایا نا کہ ظفر سر کو انہوں نے مارا. بچھڑنے کا کہا تم نے مذاقن، قسم اللہ کی میں تو ڈر گیا تھا. زندگی تو گوارا ہے مگر اس کے بغیر مسئلہ ہے کہ تجھے کیسے گزارا جائے. آپ دکھا تو رہے ہیں دل مگر خیال کیجئے گا خدا کو پتہ نہ چلے. بندگی سے ہمیں تو مطلب ہے، ہم ثواب عذاب کیا جانے. کس میں کتنا ثواب ملتا ہے عشق والے حساب کیا جانے. نہیں ہے رابطہ لیکن میں صدقہ دیتا رہتا ہوں. نہیں ہے رابطہ لیکن میں صدقہ دیتا رہتا ہوں. وہ اکثر ان مہینوں میں بہت بیمار ہوتی ہے. تیرے بغیر مجھے یہ جہاں نہیں درکار، تیرے بغیر نہیں کائنات بارے میں. میں تیرے بعد ذرا سوچوں کدھر جاؤں، میں تیرے بعد ذرا سوچ کدھر جاؤں. کون لیتا ہے کسی اور کا چھوڑا ہوا دکھ. مطلب نہ ہو تو کیسے ملیں اور کیوں ملیں. ہم جیسے عام لوگوں سے تم جیسے خاص لوگ. بنا لب ہلائے وہ سب کہہ رہا ہے. کمال اس کا لہجہ مثال اس کی آنکھیں. نہ کوئی ساتھ تھا میرے نہ کوئی پاس میرے ہے. میں تنہا تھا میں تنہا ہوں، مجھے تنہا ہی رہنے دو. اس کو جب کوئی بچھڑنے کا بہانہ نہ ملا، اس نے بچپن کی لڑائی کو دوبارہ چھیڑا. تم مجھے چھوڑ کے جاؤ گے تو مر جاؤں گا. یوں کرو جانے سے پہلے مجھے پاگل کر دو. وہ چاہتا ہے کہ دنیا سے جھوٹ بولوں میں، وہ چاہتا ہے کہ دنیا سے جھوٹ بولوں میں. وہ نہ بھی ہو تو میں سب سے کہوں میسر ہے وہ. وہ مجھ کو بھول کر خوش باش رہنے لگ گیا تھا. پھر خدا سے رات ذرا کھل کے بات کی میں نے. لکھ دیا جاتا ہے مقدر میں، عشق عادتاً نہیں ہوتا. جھوٹی انا کی پالی دنیا، روکھی پھیکی کالی دنیا. تو اپنے آپ کو میرا سکون رہنے دے، تو اپنے آپ کو میرا سکون رہنے دے. دکھوں کے واسطے سارا جہاں کافی ہے. آنکھ پر نم اشک زمزم، سانس مدم وقت ہے کم. وصال راحت ہجر ماتم، ترکیب قاتل موت مرہم. اس سرمدی حیات میں ملتے تو بات تھی، اس عارضی حیات میں کیوں مل گئے ہو تم. اس سرمدی حیات میں ملتے تو بات تھی، اس عارضی حیات میں کیوں مل گئے ہو تم. میں کیوں اس سے کہوں کہ بات کر لے مجھ سے. کیا اسے پتا نہیں کہ میرا دل نہیں لگتا اس کے بغیر. کوئی تماشا ہی سمجھ لو مجھ کو، دو گری دیکھ لو میری جانب. روبرو حسن ہوا اور حسن بھی تیرے جیسا، پھر کوئی دل کے خساروں کو کہاں دیکھے گا. اس طرح منہ پھیر کے باتیں نہ کیجیے. لہجے کا رخ سمجھتا ہوں، بچہ نہیں ہوں میں. بہت کوشش کرتا ہوں اندھیرے ختم ہوں، لیکن کہیں جگنو نہیں ملتا، کہیں پر چاند آدھا ہے. جی چاہتا ہے کہ آگ لگا کر دل کو
खुद कहीं दूर खड़ा होकर तमाशा देखूं। पूछते हैं क्या हो जिंदगी के दुख, तुम्हें हल्के नजर नहीं आते क्या? मेरी दीवानगी का क्या होगा, आप तो आदी हैं छोड़ जाएंगे। तुम ही तो गम शनासा थे, हैरत की बात है तुमको भी दिल की बात बतानी पड़ी मुझे। जरा सा बात करने का सलीका सीख लो तुम भी, इधर तुम बात करते हो उधर दिल टूट जाता है। जिसके चेहरे पे सभी झूठ की तहरीरें हैं, दिल उसी शख्स के वादों से क्यों बहलता है? तुम्हें लगता है वो शख्स तुम्हारा अपना है, जिसको चीख चीख कर दुख बताना पड़ता है। दिल पत्थर बातें फालतू, इंसान जानवर, जानवर पालतू। सबके मुताबिक हो जाऊं, मतलब मैं भी मुनाफिक हो जाऊं। उनसे नजर मिली तो नजर उनकी हो गई, ये हादसा अजीब नजर का नजर से है। जरा सा झूठ ही लिख दो कि तुम बिन दिल नहीं लगता, हमारा दिल बहल जाए तो फिर से तुम मुकर जाना। एक दरख्वास्त की थी मैंने जनाब, आपने खुद से बात की है मेरी। इश्क का शौक हुआ फिरता है एक लड़की को, है तो छोटी सी मगर जख्म बड़ा चाहती है। वक्त गुजारने को मोहब्बत का नाम मत दीजिए, वक्त गुजारने को मोहब्बत का नाम मत दीजिए। ये दुनिया है दिल तोड़ देती है। दिल को कागज समझ रखा है क्या, दिल को कागज समझ रखा है क्या? आते हो जलाते हो चले जाते हो। अरे आप हंसने लग गए मुझ पे, अरे आप हंसने लग गए मुझ पे। मुझे गुमान था आप समझेंगे। अजब साल है नहीं एक पल भी पर सुकून, अजब साल है नहीं एक पल भी पर सुकून। लिख लिख के थक गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आम तौर पर सब तहरीरें औरत पर लिखी जाती हैं और मर्द को बेवफा कहकर तहरीर से निकाल दिया जाता है। पर आज कुछ अल्फाज मर्द ज़ात के नाम। मर्द अगर बेटा है तो नेमत, भाई है तो हिम्मत, शोहर है तो तुम्हारे ईमान की तकमील, बाप है तो जन्नत का दरवाज़ा। इन सब रिश्तों में वो तुम्हारा मुहाफिज है। मर्द बहुत हसीन ज़ात है, कभी बाप के रूप में हमारी हिफाजत करता है, कभी भाई की सूरत में हमारा मुहाफिज बन जाता है, और कभी शोहर की सूरत में तमाम उम्र हमारी ज़रूरियात पूरी करने के लिए खून पसीना बहाता रहता है। क्योंकि मर्द भी मोहब्बत करता है और आखिर तक निभाता है। मैंने मर्द को बीवी बच्चों की रोटी की खातिर दूसरों से खामोशी के साथ गालियां सुनते भी देखा है। लेकिन बड़ा सख्त जान होता है मर्द, आंसुओं को ऐसे पी जाता है जैसे उसे तकलीफ होती ही ना हो। मगर मर्द जब रोता है तो फर्श तारश सब रोता है। अगर बच्चों को गलती की वजह से डांटे तो वैशी, अगर बीवी को नौकरी से रोके तो मुतकब्बर और रोब जमाने वाला, अगर माँ से दिलजोई करे तो माँ का लाडला
اور अगर बीवी से प्यारी बातें करे तो बीवी का मुरीद। इसके बावजूद मर्द दुनिया की वो हस्ती है जो अपने बच्चों को हर एतबार से खुद से बेहतर देखना चाहता है। अगर माँ औलाद को 9 महीने पेट में उठाती है तो बाप पूरी जिंदगी अपने फिक्र दिमाग में लिए फिरता है। मैंने मर्द का इशार तब महसूस किया जब वो अपनी बीवी बच्चों के लिए कुछ लाया तो अपनी माँ और बहन के लिए भी तोहफा लाया। मैंने मर्द का तहफ़्फ़ुज़ तब देखा जब सड़क क्रॉस करते वक्त उसने अपने साथ चलने वाली फैमिली को अपने पीछे करते हुए खुद को ट्रैफिक के सामने रखा। मर्द कभी भी मजबूर नहीं होता, बल्कि अगर वो औरत से सच्ची मोहब्बत कर ले तो वो उसे किसी दूसरे मर्द के लिए नहीं छोड़ सकता। लेकिन यह हकीकत है कि मर्द जिसे टूट कर चाहता है उसे कभी बुला नहीं पाता। बस वो ऐसे खामोश हो जाता है कि लफ्ज़ मोहब्बत पर कभी हंसता है तो कभी आंखों ही आंखों में रो पड़ता है। मर्द की मोहब्बत दांत के दर्द की तरह होती है। जब वो करता है ऐसी शिद्दत से करता है, जब वो खामोश होता है तो ऐसे लगता है कि उसने कभी मोहब्बत ही नहीं की। उन परिंदों को कैद करना मेरी फितरत में नहीं जो मेरे दिल के पिंजरे में रह कर भी दूसरों के साथ उड़ने का शौक रखते हों। जब मर्द की अना पे चोट पड़ती है तो वो सारी मोहब्बत लपेट कर साइड पर रख देता है, और जब औरत की अना पे चोट पड़ती है तो वो मोहब्बत में सर चढ़े मर्द को ज़मीन पर ला फेंकती है और पलट कर देखती भी नहीं। मर्द जिससे सच्ची मोहब्बत करता है उसके सामने कमज़ोर पड़ जाता है और हमेशा उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करता है। वो अपनी मोहब्बत के लिए हर किसी से लड़ सकता है। मैंने मर्द का ज़ब्त तब देखा जब उसकी जवान बेटी घर उजड़ने पर वापस लौटी तो उसने गम छुपाते हुए बेटी को सीने से लगाया और कहा कि अभी मैं जिंदा हूँ। लेकिन उसकी आंखें और लहजा बता रहा था डेढ़ तो वो भी हो चुका। मैंने मर्द की कुर्बानी तब देखी जब एक बार बाजार गया और एक फैमिली को देखा जिनके हाथों में शॉपिंग बैग का ढेर था और बीवी शोहर से कह रही थी मेरी और बच्चों की खरीदारी पूरी हो गई, आपने कुर्ता तो खरीद लिया, चप्पल भी खरीद लें। जिस पर जवाब आया ज़रूरत ही नहीं, पिछले साल वाली कौन सी रोज़ पहनी है जो ख़राब होगी, तुम देख लो और क्या लेना है, बाद में अकेले आकर कुछ नहीं ले पाओगी, अभी मैं साथ हूँ, जो खरीदना है आज ही खरीद लो। मर्द सिर्फ उसी औरत से हार सकता है जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करता है। बहादुर मर्द की एक बड़ी निशानी ये है कि वो कभी औरत को गाली नहीं देता। मोहब्बत की राहों पे बिछड़ने वाली अगर औरत हो तो नए रास्तों से मनूस होते उसे देर नहीं लगती, लेकिन मर्द जहाँ बिछड़ता है वहीं बिखर जाता है। अगर औरतों को लगता है कि हमारे माशरे के मर्द बुरे हैं तो उनको चाहिए कि बतौर माँ अपने बेटों की अच्छी तरबियत किया करे। औरत को क्या पता, मर्द सिर्फ ये सोचकर भी पल पल मरता है कि उसकी मोहब्बत को कोई और हाथ लगाएगा। खूबसूरत मर्द वही होता है जो औरतों की इज्जत करना जानता है, उससे मोहब्बत करना जानता है, उसकी हमीयत से वाकिफ होता है, हर रिश्ते का तकद्दस बहाल रखता है। चेहरों से और कद काठ से मर्द खूबसूरत नहीं बन जाते। मर्द जालिम होता है, मर्द हाकिम होता है, मर्द खुद को
औरत का खुदा समझता है। ऐसे कितने ही जुमले हम कितनी आसानी से कह देते हैं। अगर कभी सोचा है कि मर्द किस कदर मशक्कत करता है अपनी औरत का साहिबान बनने के लिए, उसे माशरे की सर्द गर्म से बचा कर रखता है, अपने आप मारता है, कमाता है और पैसे से अपने घर की औरत के लिए दुनिया की हर सहूलत खरीदता है, पर शायद फिर भी वो कदर पा नहीं सकता जिसका वो हकदार होता है। जो मर्द आपके लिए रो पड़े, बस वो मोहब्बत की इंतहा है। उससे ज़्यादा आपको कोई भी नहीं चाह सकता। क़यामत के दिन औरत से सबसे पहले उसकी नमाज और उसके शोहर के मुतल्लिक़ सवाल होगा। मर्द से अना का मुकाबला करने वाली औरत बेवकूफ़ होती है। वो उसे अपना दुश्मन बना लेती है। अखरपन और जिद करके मर्द से बात मनवाई जा सकती है, उसके दिल में अपनी इज्जत और मोहब्बत नहीं बढ़ाई जा सकती। अगर औरत को लगता है कि हमारे माशरे के मर्द बुरे हैं, तो उनको चाहिए कि बतौर माँ अपने बेटों की अच्छी तरबियत किया करें। बाप क्या ये एक नाम है या फिर हमारे नाम की पहचान है? बाप हिम्मत है, हौसला है, मेहनत करने वाला एक सच्चा इंसान है, या फिर हमारी ज़रूरियात पूरी करने वाली एक दुकान है? बाप लफ्ज़ का मतलब मैं तब तक नहीं समझा था जब तक मैं खुद बाप नहीं बना था। ऐसा लगता है महज ये कल की ही बात हो, जब डॉक्टर ने ऑपरेशन थिएटर से निकलकर कहा मुबारक हो, बेटी हुई है। और कुछ ही पलों में नन्ही सी गुड़िया मेरे हाथों में आई। इस एहसास को मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। वो रात भर जागना, उसका ख्याल रखना, गोद में उठाए उसे अपने सीने पर सुलाना और उसकी ज़रा सी आवाज़ पर चौंक जाना, ये सारी बातें मुझे मेरी ज़िम्मेदारी का एहसास कराने लगी थी। याद है मुझे वो दिन, वो वक्त जिसका मुझे बेसब्री से इंतज़ार था, जब उसने पहली बार मुझे पुकारा था। आज भी सुनाई देता है वो आज भी लफ्ज़ मुझे बाबा। उस वक्त मेरी खुशी की कोई हद नहीं थी, जैसे मुझे सब कुछ मिल गया हो और कुछ पाने की तमन्ना ही ना थी। वक्त गुजरने लगा, वो मेरी नन्ही परी बड़ी होने लगी थी। वो अब अपने गुड्डे गुड़ियों के खेल में मुझे शामिल करने लगी थी। बड़े मज़ेदार हुआ करते थे खेल उसके। कभी मैं उसका गोरा तो कभी कुछ बन जाता, और कभी कभी उसके नन्हे से किचन में बावर्ची बन जाता था। आज भी सुनाई देती है उसकी आवाज़ जब वो मुझे प्यार से पुकारती थी, बाबा जान, ओ बाबा जानी। बेटा उठो, स्कूल जाने में देर हो जाएगी, कुछ देर और सोने दो ना बाबा। ये बोलकर फिर से सो जाती। मैं भी उसे सोने देता। मैं ऑफिस जाने से पहले उसे जी भर के देख लेता। उसकी बढ़ती किताबों के साथ अब मेरी जिम्मेदारी भी बढ़ने लगी थी, क्योंकि मेरी नन्ही गुड़िया अब पढ़ने लगी थी। आज भी सुनाई देती है वो आवाज़ जब फ़ोन पे बोला करती थी, बाबा मेरी किताबें याद से ले आना, स्कूल ख़त्म हुआ और अब कॉलेज जाने लगी थी।
मेरी नन्ही गुड़िया अब सचमुच बड़ी लगने लगी थी। अब अपने कपड़ों के साथ सैंडल भी मैच करने लगी थी। अब हर बाप की तरह मुझे भी उसकी शादी की फिक्र होने लगी थी। फिर आखिर वो वक्त आ ही गया जब मुझे उसे अब अपनी दुआओं में रुखसत करना था। अपने दिल के टुकड़े को हमेशा के लिए अपने से दूर जाते देखना, अपने अंदर चलते हुए तूफान को संभालना था। मुझे अपने आंसुओं को अपनी ही आंखों में रोकना, ये सिर्फ एक बाप ही कर सकता है। ये मैंने जान लिया। आज भी उसके अल्फाज सुनाई देते हैं। बाबा जान, अपना ख्याल रखना, दवाई टाइम पर लेना। मैं रोज़ कॉल करूँगी आपको। कुछ दिन फ़ोन आए, फिर वो भी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गई। फिर त्योहारों पर मिलना होता था, नवासी नवासों के साथ खेलना भी होता था। हम आस पास शायद ना हों, पर वो खुश है, ये बात मुझे सुकून देती है। और मैं एक अच्छा बाप बना, इस बात का मुझे पूरा यकीन है। अब काफ़ी बुरा हो चुका हूँ, सेहत भी अब साथ छोड़ चुकी है। और अब इन आखिरी लम्हों में बस यही मेरे पास यादें रह चुकी हैं। बड़ी प्यारी है मेरी गुड़िया, मैं दिल से उसे दुआएं देता हूँ। बेलौस मोहब्बत का ये रिश्ता हम बाप बेटी के दिल में हमेशा कायम रहे। मेरे आखिरी लफ्ज़ों के साथ मैं भी अब इजाज़त लेता हूँ। कहे आँख खोल बातें कर और मेरे पास अख्तियार ना हो। दिल पर ऐसे भी अज़ाबों को उतरते देखा, दिल पर ऐसे भी अज़ाबों को उतरते देखा। हमने चुपचाप उसे खुद से बिछड़ते देखा। तुझको सोचा तो हर सोच में खुशबू उतरी, तुझको लिखा तो हर लफ्ज़ को महकते देखा। याद आ जाए तो काबू नहीं रहता दिल पर, वरना दुनिया ने भी हमको तड़पते देखा। तेरी सूरत को फ़कत आँख ही न तरसी है, तेरी सूरत को फ़कत आँख ही न तरसी है। रास्तों को भी तेरी याद में रोते देखा। हम मोहब्बत के लिए आज भी दीवाने हैं, ये एक अलग बात है कि तूने नहीं मुड़ के देखा। होने वाले खुद ही हो जाते हैं अपने, होने वाले खुद ही हो जाते हैं अपने, किसी को कहकर अपना नहीं बनाया जाता। कि तू चरिया उत्ते दार भी नहीं, जे तू बिकिया इश्क बाजार भी नहीं। एडा सस्ता सौदा प्यार भी नहीं, ते एडा सौखा लभदा यार भी नहीं। कई जंगल गाने पैंदे ने, कई दोजक लंघने पैंदे ने। जे ओ इस मुलों भी मिल जावे, इस तू सस्ता होर व्यापार भी नहीं। ते कुछ समझ ना आवे लोकां नूं, ओ कादे नाल शहीद करे। डिठी यार दे हथ तलवार भी नहीं, पर ओदा खाली जांदा वार भी नहीं। अब किससे कहें और कौन सुने, जो हाल तुम्हारे बाद हुआ। इस दिल की झील सी आँखों में ये ख्वाब बहुत बर्बाद हुआ। ये हिजर हवा भी दुश्मन है इस नाम के सारे रंगों की। वो नाम जो मेरे होंठों पर खुशबू की तरह आबाद हुआ। इस शहर में कितने चेहरे थे, कुछ याद नहीं सब भूल गए।
ایک شخص کتابوں جیسا تھا، وہ شخص زبانی یاد ہوا، وہ اپنے گاؤں کی گلیاں تھیں، دل جن میں ناچتا گاتا تھا۔ اب اس سے فرق نہیں پڑتا نشاد ہوا یا شاد ہوا، بے نام ستائش رہتی تھی ان گہری سانولی آنکھوں میں، ایسا تو کبھی سوچا بھی نہ تھا، دل اب جتنا بیداد ہوا۔ کسی کو آزمایا نہ کریں، کیونکہ ضروریات اور کمزوریاں اور مجبوریاں غالب آ ہی جاتی ہیں، فرشتہ کوئی نہیں ہوتا۔ میں زندگی کا ساتھ نبھاتا چلا گیا، میں زندگی کا ساتھ نبھاتا چلا گیا، ہر فکر کو دھوئیں میں اڑاتا چلا گیا۔ بربادیوں کا سوگ منانا فضول ہے، بربادیوں کا سوگ منانا فضول ہے، بربادیوں کا جشن مناتا چلا گیا۔ جو مل گیا اسی کو مقدر سمجھ لیا، جو کھو گیا اس کو بلاتا چلا گیا۔ غم اور خوشی میں فرق نہ محسوس ہو جہاں، میں دل کو اس مقام پہ لاتا چلا گیا۔ چلو اب ایسا کرتے ہیں، ستارے بانٹ لیتے ہیں، ضرورت کے مطابق ہم سہارے بانٹ لیتے ہیں۔ محبت کرنے والوں کی تجارت بھی انوکھی ہے، منافع چھوڑ دیتے ہیں، خسارے بانٹ لیتے ہیں۔ اگر ملنا نہیں ممکن تو لہروں پر قدم رکھ کر ابھی دریائے الفت کے کنارے بانٹ لیتے ہیں۔ میری جولی میں جتنے بھی وفا کے پھول ہیں ان کو، میری جولی میں جتنے بھی وفا کے پھول ہیں ان کو، اکٹھے بیٹھ کر سارے کے سارے بانٹ لیتے ہیں۔ محبت کے علاوہ پاس اپنے کچھ نہیں ہے فیض، اسی دولت کو ہم قسمت کے مارے بانٹ لیتے۔ آنکھیں عدت میں ہیں، خواب وفات پا گئے ہیں، آنکھیں عدت میں ہیں، خواب وفات پا گئے ہیں۔ یہ جو مشکل میں تم چھوڑ گئے ہو، ہاتھوں میں ہاتھ اور منہ موڑ گئے ہو، میرا قصور وفا تھی، مجھ کو وفا چاہیے، یہ رویے کیوں؟ مجھے اس کی وجہ چاہیے۔ رابطے بہت خاص تھے، بے چینی بھی خاص تھی، صبح سے شام تک بس تم ہی تو ساتھ تھی۔ اگر یہ محبت کی سزا ہے، یہ سزا تو چاہیے، یہ رویے کیوں؟ مجھے اس کی وجہ چاہیے، اور مشکل میں ساتھ دینے کا حلف اٹھایا ہوگا۔ بوجھ تیرے دل میں تھا تو میں نے بھی نبھایا ہوگا۔ دور رہنا چاہتی ہیں تو نفرت کر کے دکھائیے، یہ رویے کیوں؟ مجھے اس کی وجہ چاہیے۔ ضائع نہ کر اپنے الفاظ ہر کسی کے لیے، ضائع نہ کر اپنے الفاظ ہر کسی کے لیے، خاموش رہ کے دیکھ تجھے سمجھتا کون ہے۔ صرف ہم ہی ہیں اس کے دل میں، لے ڈوبی ہمیں یہ غلط فہمیاں ہماری۔ جس نے مجھے انداز دیا تھا مسکرانے کا، اسے ہی شوق ہے اب مجھے رلانے کا۔ جو لہروں سے چھین کر مجھے لایا تھا کنارے پر، اب وہی منتظر ہے میرے ڈوب جانے کا۔ محبت تم کرو، نبھانا ہم سکھائیں گے، منزلیں تم چنو، راستہ ہم بتائیں گے، خواب تم دیکھو، تعبیر ہم بنائیں گے، ساتھ تم دو، خوشیاں ہم لائیں گے۔
देखिए। खत्म जब से वो सोहबतें मेरे मशगले भी बदल गए। कभी रोए शाम को बैठकर, कभी मैं कदे को टहल गए। तेरा हाथ हाथ से छूट गया तो लकीरें हाथ की मिट गई। जो लिखा हुआ था वो मिट गया, जो नसीब थे वो बदल गए। जिंदगी की राहों में हमने शाम कर दी, दिल की हर गली उनके नाम कर दी। जरा भी ना सोचा कैसे कटेगी जिंदगी, बिना सोचे हर खुशी उनके नाम कर दी। बहुत करीब से देखा है दुनिया को, तभी तो दूर जाकर बैठा हूँ। बिछड़ कर उसका दिल लग भी गया तो क्या लगेगा, वो थक जाएगा और मेरे गले से आ लगेगा। मैं मुश्किल में तुम्हारे काम आऊँ या ना आऊँ, मुझे आवाज़ दे लेना, तुम्हें अच्छा लगेगा। मैं जिस कोशिश से उसको भूल जाने में लगा हूँ, ज़्यादा भी अगर लग जाएगा तो हफ्ता लगेगा। मेरे हाथों से लगकर फूल मिट्टी हो रहे हैं, मेरी आँखों से दरिया देखना सहरा लगेगा। मेरा दुश्मन सुना है कल से भूखा लड़ रहा है, ये पहला तीर उसको नाश्ते में जा लगेगा। कई दिन उसके भी सहराओं में गुजरे हैं, सो इस निस्बत से आईना हमारा क्या लगेगा। सपनों की तरह सजा के रखते हम तुझे, सपनों की तरह सजा के रखते हम तुझे, लोगों की नज़रों से बचा के रखते हम तुझे। मेरी तकदीर में तेरा साथ ही नहीं था वरना, मेरी तकदीर में तेरा साथ ही नहीं था वरना, अपने सामने आईना बना के रखते हम तुझे। धोखा लोग नहीं देते, धोखा हम खाते हैं। हमारा यकीन, हमारा एतबार, हमारा एतमाद और सबसे बढ़कर हमारी तवक्कुआत हमें धोखा दे जाती है। तेरे बाजू ईद भी लंघ गई, हद हुंदी है यार जुदाइयां दी। तेरे बाजू ईद भी लंघ गई, हद हुंदी है यार जुदाइयां दी। जिनके मिलने का आसरा ही नहीं, जिनके मिलने का आसरा ही नहीं, ईद उनका ख्याल लाती है कंधों से एक दिन फरिश्ते उड़ जाएंगे, मगर ये दुख है कि मायूस हो के उड़ जाएंगे। तेरी मंडेर पे कब तक सहेंगे फाका कशी, हम इकरो यूं ही बैठे बैठे उड़ जाएंगे। सुकून से रहने दें किसने हमेशा रहना है, सब अपने बच्चों को उड़ाना सिखा के उड़ जाएंगे। शिकारियों की महारत पे शक नहीं है, मगर परिंदे तीर उठाने से पहले उड़ जाएंगे। अभी तो जिस पर हर्जा सराई करते हैं
हवा चलेगी तो इन सब के तोते उड़ जाएंगे। मैं आज अकेला हूँ, पिस्तौल भी है, दुख भी है। तुम्हारे बाग में बैठे परिंदे उड़ जाएंगे। डराने वालों, हमें देखने को तरसोगे, कभी ना लौटेंगे, एक रोज़ ऐसे उड़ जाएंगे। करोगे याद तो हर पल याद आएगी, गुजरते वक्त की हर मौज ठहर जाएगी। ये चांद बीते ज़मानों का आईना होगा, भटकते हुए भी कोई चेहरा बनाना होगा। उदास राह भी कोई दास्तान सुनाएगी, करोगे याद तो हर पल याद आएगी। रंग पीला है तेरा क्यों नासर, रंग पीला है तेरा क्यों नासर, तुझे क्या रंज खाए जाता है, तुझे क्या रंज खाए जाता है। सीने में जलन सी है, अश्कों में रवानी भी, दरियाओं के पानी में क्या आग लगानी है। बेनाम उदासी में देखे हैं के चेहरे, बेनाम उदासी में देखे हैं के चेहरे, हर चेहरा हकीकत में पुरदर्द कहानी है। इतना लूटा है गनी छाँव ने एक उम्र मुझे, अब तो साए की बिशारत भी डरा देती है, अब तो साए की बिशारत भी डरा देती है।